ओमान के सलालाह पोर्ट पर ईरानी हमला हुआ है। बंदरगाह में धमाके के बाद भीषण आग लग गई और हमले के बाद भीषण आग से हड़कंप की स्थिति बन गई है। सलालाह बंदरगाह में धुएं के घने गुब्बार देखे गए। सलालाह पोर्ट को सुरक्षा एजेंसियों ने घेरा है। आग बुझाने की कोशिश फिलहाल जारी है। तो तस्वीरें आप तक पहुंचा रहे हैं ओमान से, जहां पर सलालाह पोर्ट को सुरक्षा एजेंसियों ने घेरा और यहां पर आप धुएं का गुब्बार भी देख सकते हैं। ओमान के सलालाह पोर्ट पर ईरानी हमला हुआ है।